एक बैल जिम में व्यायाम कर रहा था और उसका छोटा सा बैल गेंद से खेल रहा था। एक शरारती बिल्ली एक पेड़ के पीछे छुपकर बच्चे बैल को देख रही थी। जब बैल नहीं देख रहा था तो बिल्ली ने बच्चे को पकड़ लिया और हंसते हुए भाग गई। जब बैल ने पलटकर देखा कि बछड़ा वहाँ नहीं है तो वह क्रोध से दहाड़ने लगा। बिल्ली बच्चे को टोकरी में छिपा देती है, लेकिन बैल उसे ढूंढ लेता है। काफी देर तक बिल्ली को खोजने के बाद बैल को बिल्ली एक गली में मिल गई। बैल ने बिल्ली को अपने सींग से मारा और उसे जमीन पर गिरा दिया। बैल ने बछड़े को अपनी पीठ पर उठा लिया और चला गया।